हेलो मिस साजिया, प्लीज़ पिक अप द कॉल। साजिया जी, कोई आपको तहे दिल से याद किए हैं। आपके चाहने वाले का कॉल आया है जी, कृपया कॉल उठाइए और बात कीजिए। मिस साजिया, प्लीज़ रिसीव द कॉल। आप किस काम में व्यस्त हैं जी, प्लीज़ फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। मिस साजिया, कोई आपको तहे दिल से याद किए हैं, कृपया अपना फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। प्लीज़ पिक अप द कॉल साजिया।